गुड मॉर्निंग एवरीवन इना नवा बास्केट फैमिली ब्लॉग चैनल रे आप जतो को सागुन दाराम आ नितो बजा कना तीन 10:30 तो 10:30 बजा कना और इना से झोतो कामी को तेहन हुई जाबा कना और ओरित्रो से तारे स्कूले चला कना सोमवार खना माने होला खना इन ओरित्रो और बनी इदी हटो काय कना आज बाबा गे इदी हटो काय कना आज बाबा गे आरे अगुई कना ओनाते इन बन चला कना स्कूल ओड़ा रे गिन तहन कना तो ओड़ा रे जखन इन तहन कना आड़ी गन फाक टाइम इन नामया ओना फाक टाइम रे इन चेक कोइन चिकया किंबा एक्स्ट्रा चेक कोइन कामिया ओना गा आपे सलाइन शेयरा और ओरित्रो बानुइया माने इना के झमेला हो कम और इसिन को लगन लगन हुई कना तुपु हो हुई कान तिया जतो हुई कान तिया किछु दिन खना इना किछु कामी पेंडिंग तहलेना तो ओना कामी मने थेदिन करान और बांग हुई कान थे करा तो तेहन न्यूयर के तेहन जखन एक्स्ट्रा टाइम इन नाम का नितो तो चेदा ओना को कामी नितो बन चाबाया और ओना को कामी भितिर रे तो ओरित्रो किछु वर्कशीट बनाव रेना मेना और किछु माने ग्रोसरी आइटम जेमन माहने चाबा लगे आले ग्रोसरी को हेजुआ तो किछु तो ना ग्रोसरी आइटम को चाबा ओना हिसाब नियल काते लिस्ट बना हुयुआ ओका को बानु ओना और आगु हुयुआ नेक्स्ट मंथ लगे ओना हिसाब लिस्ट और किछु किचन ना हो कामी मेना लिक्विड किछु चाबा कांतिया होममेड लिक्विड ओना हो तेहन बना हा तो चलो ताहले ओरित्रो पढ़ा लगे इन चलका वर्कशीट इन बनावा तो ओना आपे हो नेलते ओरित्रो लगे वर्कशीट बनाओ कंप्लीट नय तारा ननकान बनाओ का नियाम या पे से बांगा किछु दिन धरे ओरित्रो नेले कान ताहे जे माने 10 खुना 20 धरे ऑल आय किंतु काउंट बाय दाड़े कना माने नोडे 10 टी ताहे ना जहाना गे तो ओना दो 10 और 11 टी बन एमा खान ओना दो 11 माने गिनती बाय दाड़े कान ताहे 11 12 13 14 नोका माय दाड़े कान ताने 20 धेबि ऑल होय दाड़े कान ताने किंतु नो वैल्यू बाय बुझो दाड़े कान ताने गड़बड़ कान ताने किछु दिन खने नेले कान ताने बाय दाड़े कान ताने तो इनी न्यूहेर किया मारा होसे नोका जखन आज हुडी नारके जे ताहेलेना 10 धेबि जखन चेता था नोका के वर्कशीट बना था नोआते माने आई नोडे काउंटर 10 ऑल मेना माने इन हाडन हाडन कराओ का नोडे 10 इन का माने नोडे मेना 10 नोडे सर्कल है ना तो आज काउंटर जे नो दो 10 कना 10 मै ठीक है नो 10 ऑल कना
तो आज ओकार नोडे खने काउंटा ओकारे 10 मेना तो ओंडे आज मैच एबार नोडे 11 मेना एबार 11 ओकारे मेना तो नोडे उलिन बनाओ का 11 उल तो नोआ आज काउंटा तपर नोडे मैच है तो नोंका तेखन माने काउंट बार बार काउंट है जखने उइहार आज 10 खना 20 धबि बार बार लई आय और वैल्यू होय बुझो दाड़े माने 10 माने 10 टी के ताहेना ओंडे दो 11 माने 11 के ताहेना माने 11 टी के ताहेना नौका हिसाबिन कराओ का और नौका के मांग नो किछु वर्ड सेटिंग बना देता है करा हो चोइता है नोआते खान गिद्रा आरो बेस को चेदा नय तरह जेमन नोडे ओने बेलून्स इन बना देता है नंबर आम ओडे ओकारे मेना बेलून्स नोआ खना नोआ मैच में तापरे एबीसीडी स्मॉल लेटर एबीसीडी चिन्ह तो नोआ धरे हो ᱧᱚᱞ स्मॉल लेटर और नोआ धरे ᱧᱚᱞ किंतु हांते हांते काते ᱧᱚᱞ एलो मेलो काते तो आज मैच आय जे नोआ अक्षर ओकारे आरो मेना अब नोडे जेमन कैंडल इन बना देता है बारिया कैंडल मेना माने 2 कैंडल नोडे गिनती है बारिया मेना 1 2 तो नोडे आज 2 ओकारे मेना ओडे मैच ना तो मैथ लगी इन करा देता है तो नौका गे इन नौका वर्ड सेटिंग बनाओ का दिया माना हुन बनाओ का दिया तो नी तो ना नंबर रे जो प्रॉब्लम होकना तो इन नौका वर्ड सेटिंग बनाओ का दे एबार नोआ वर्ड सेट जदी मिधाव बनाओ काते नौका ना चैनल फाइल नामोआ किरिनते तो नौका ना भीतर माने पॉलिथिन चिकचिके जहां पॉलिथिन जबन खड़काते बंद होया और नोआ नौका ना मिटी मार्कर दरकार जहां एमनी बोर्ड करे को वाला से ओना मार्कर तो नोआ मार्कर ते जदी नोआ चेताने बन गार हबन गार से नोय गार आबन तो नोआ दा आराम से मुछा तो बार बार माने वर्कशीट बनाव ना जरूरत बन माने मिद धाव जदी कष्ट काते बन बनावा तो नोआ वर्कशीट गे आम जहां तीना धाव इच्छम करा होचो दाड़े बार बार आर नावा करते बनाव ना जरूरत बनो ना इन दो ओड़ा रेगिन बनाव का आज आपे जदी पे इच्छा है जहां जदी इच्छा ताहे ना ताले प्रिंट आउट काते न पे उडुक दाड़े नो ओड़ा रेगिन बनाव का प्रिंट आउट काते नो नोका बनाव गानो गया तो नोआ तेहेnya मिटी कामी ताहले ना आडी दिन खना उइहार ताहे जे नोआ कराव रित्रो लगी तो नोआ तेहेन हुइल तिना कंप्लीट फाइनली आरो नितो मा सुदु एमनी प्लेनिंग आम का दिया और बारिया पे हाउ नोका का वर्ड सेटिंग बनाया 100 उन जोखाते एलो मेलो नोआ जेमन सीरियल ते संख्या ᱧᱚᱞ का उन जोखाते एलो मेलो ओला हानते हाते काते नि ᱧᱚᱞᱟ आजे पांजा काते ओडा खना मैचा आपे ओड़ा रहो जदी नौका माने 3 साल खना 4 साल की 4.5 साल धाबी गिद्रा को ताहेना आपे हो नौका काते पे ट्राई दाड़े आ पढ़ाव रेना माने मने हो बेस ताहन ताको और बार बार जखन गिद्रा काउंटा जहाना जिनिस बार बार लेया तो ना जास्ती मने ताहन ताको और नौका कलर का निया करनते का एट्रैक्टिव ᱧᱮᱞᱚᱜ मा ओना खातिर के इन कलर ᱧᱚᱜ का बांग कलर रहो गानो गे एमनी पेंसिल ते ड्रॉ रहो गानो गया तो आपे हो नोआ ट्रिक्स पे ट्राई दाड़े किंतु जहां रेन गिद्रा माने बाको उहर दाड़े कना कि भूल ए बार बार नोआ करा काते ᱧᱮल पे एकदम यूजफुल ट्रिक्स कना इन करा काते ओरित्र ठनी ᱧᱮल का तो ओना ते आरो दूसरेन करा के आते हैं जखन दूसरेन कराया ओना गे आपे साला तेनी शेयर किया नोआ मिट्टी कमी माते हैं नी तो हुयन तिना एखनो आरो बारिया कमी मेना नी तो ओना लिस्टिंग मेना ओका को ग्रोसरी आइटम नेक्स्ट मंथ लगी किरिन हुआ चलो तबे ओना हन ᱧᱮल पे ओना हन देखा पे तो नोडे ग्रोसरी भीतर सारे जखना पोहा मिट पैकेट ना स्कॉच ब्राइट नोडे घी मेना और ओट्स शुगर फ्री 7 पैकेट मिट्टी सारे जखना बुलुंग पैकेट बारिया नोडे मेना हारपिक और नोडे कासुंदी और ना डेटोल लगभग झतो माने सामान के चाबा कना तो किरिन आगु हुआ आले मा कैंटीन खन आले किरिना तो लिस्ट बना का हुआ हस्बैंड चला कते अगुया बांखान इनहिन चला गया तो इना मोटामोटी लिस्ट हो कंप्लीट जेमन साबान डिटर्जेंट ऑयल बॉडी लोशन नोआ को झतो के तो लगा चापाती को सुनुम को और दाल को नोआ को झतो के लगा तो नोआ को लिस्टिंग हुई कि नोय तला मिदिन उनका सेंड करते बाकी सामान को आगु हुआ
तो फ्रेंड इन पे नेलिंग कना किचन इन हेज कना और आपे जमन इन ले पे तान इन होममेड मिट्टी लिक्विड इन बनावा जहां तिन नो किचन सेल्फ कुन पूछोवा कि नो गैस को अड़ी दिन खोना ओना लिक्विड चावा लेन तिया तो ओना लिक्विड चावा खातिर बनाव में तो बन बनाए तन ओना हो तो तेहन हेर के फाक टाइम रे चलो तेहन बना लेगे और नोआ लिक्विड ते से इन माने कांचना जिनिस को मुछो गया जेमन ओंडे सुइए माने टीवी रे ना शोकेस तापर ना मिरर को तो ओना हन पूछो गया और गैस और नोआ गैस सेल्फ से भागी मुछो और नोआ ते मुछो लेखान उनको नींद बड़ा पे नेला कज के उनको माने तीजू को हजू गया कीड़े मकोड़े को हजू गया तो उनको हम बाको हजुआ नोआते तो चे तीन बनाया चलो नेल पे नोडे मिट्टी नौका मिट्टी स्प्रे बोतल लगा ठीक है चलो बांग लगा जस्ती तो नौका मिट्टी स्प्रे बोतल जहाँ बर्गिल स्प्रे बोतल को तहन खान इन खान बर्गिल तहना तो नोआ और नोडे ओना विनेगार जहाँ बन जमा तो ओना विनेगार और नोडे मिट्टी लगा नौका विमबार लिक्विड जे कोनो लिक्विड के बन यूज दार विमबार प्रिल जे कोनो बन व्यवहार दाड़े चल तो बन बना लगे तो नोडे इन प्रथम इन हातावा एमनी नॉर्मल दा नीना परिमाण दाइन हातावा का माने जस्ती क्वांटिटी रे दा जस्ती लगा इन पर नोडे ᱧᱟᱢᱟ कना बाकी विनेगार तो नोडे विनेगार इन एम हुई किया निया परे नोडे ᱧᱟᱢᱟ लिक्विड इना दा परिमाण हिसाब मेना तो आपे नोडे 12 चम्मच गान लिक्विड पे एमा तो इना नोडे लिक्विड एम हो हुई ना नोआ पे बेस्टिक लेहा कना ओना विमबार हो और विनेगार हो और दा हो और जखन के नोआ माने बन यूज तखन ओका स्प्रे काते मुछो लखन के होइना तो नेल के आपे नोआ लिक्विड इन चलका काते नि बना के आपे हम पे बना दाड़े आपे हम इधा बना काते नेल पे और भागी काम माने भागी फरचा और नोते फैन को इन सफाई गया फ्रिज को इन सफाई गया जतो इन सफाया और नई तरह ओरित्र जम बड़ा खाते निते जापित लगी और तेहना ब्लॉग दो निना गे और आपे सलाई न्यापा नेक्स्ट ब्लॉग रे आपे जतो हर बेस्ट तहन पे नापाय तहन पे खुशी रे तहन पे और सुस्त तहन पे चलो तबे टाटा और इना वीडियो जदी बेस्ट पे बुझो ताहले इना चैनल सब्सक्राइब करपे लाइक बोल दो बाबू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब